हाय दोस्तों, आपके सामने एक अच्छी वीडियो लेके आया हूँ। आप देख सकते हैं न्यू हॉलैंड का ये ट्रैक्टर है। 35 HP का सबसे छोटा इंजन ट्रैक्टर। और आप देख सकते हो ये 7 फुट का हाइट का बांध है। ये गाड़ी भरी हुई है और वापस इसे चढ़ना है, उसको रिवर्स लेना है। तो वीडियो अंत तक देखिए। गाड़ी चढ़ती है नहीं 35 HP की, आप देख सकते हो।